दोस्तों जब हम एक नया स्मार्टफोन लेते हैं उस समय हमारे मोबाइल की जो आवाज़ है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी में आती है। हम किसी के साथ कॉल पर बातें करते हैं तो सामने वाले की जो आवाज़ है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी में सुनाई देता है। लेकिन जैसे ही धीरे धीरे हमारा मोबाइल पुराना होने लगता है, 4 से 5 महीना या फिर 6 महीना पुराना होता है, तो हमारे मोबाइल की जो स्पीकर की आवाज़ है वो बहुत ही कम हो जाती है। हम किसी के साथ कॉल पर बातें करते हैं तो सामने वाले की जो आवाज़ है वो हमें कट कट करके सुनाई देता है, या फिर कोई वीडियो या मूवी देखते हैं तो उसमें साउंड बहुत ही कम सुनाई देता है। तो अगर आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ बहुत ही कम हो गया है तो इस वीडियो को पूरा देखना। मैं आपको एक ऐसा सेटिंग बताऊंगा जिससे आप अपने मोबाइल के स्पीकर की आवाज को 2 गुना तक इंक्रीज कर सकते हो। पर उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है ना, तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दो एंड चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना यहां पर क्लिक करके। उसके बाद नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करके ऑल पे सेट कर देना और नीचे कॉमेंट कर देना एंड्रॉइड ट्रिक। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आप अपने मोबाइल की जो साउंड है उसे इंक्रीज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है वो आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ पर आपको अपने मोबाइल के किसी भी एक ब्राउजर को ओपन करना है। जैसा कि मैं क्रोम ब्राउजर को यूज करता हूँ तो मैं अपने मोबाइल के अंदर क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है डस्ट क्लीनर साउंड। इस तरीके से आप जैसे ही सर्च करते हैं तो उसके बाद कुछ इस तरीके से रिजल्ट आपके सामने आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक वेबसाइट देखने को मिलेगा fixmyspeaker.com। तो सिंपल आपको इस वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ये जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यानी कि जो पानी के बूंद देखने को मिल रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों इस पर क्लिक करने से एक साउंड बजेगा जिससे आपके मोबाइल के स्पीकर में अगर पानी घुसा हुआ रहेगा या फिर कोई डस्ट वगैरह रहेगा तो वो यहाँ पर साफ हो जाएगा। तो यहाँ पर आप कुछ इस तरीके से इस पर क्लिक करेंगे। ये जो साउंड है वो बहुत ही ज्यादा तेज है। इस साउंड को बनाया ही इसलिए गया है ताकि आप अपने मोबाइल के अंदर जो स्पीकर है उसे आप साफ कर सकें। तो ये वाला जो साउंड है ना, आप अपने मोबाइल के अंदर एक बार जरूर से इसे प्ले करना और फुल साउंड देके इसे प्ले करना, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपके मोबाइल के स्पीकर में जो भी डस्ट वगैरह घुसा हुआ रहेगा वो सबके सब साफ हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। तो ये तो पहला तरीका है। अब चलिए मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ जिससे आप अपने मोबाइल की जो साउंड है उसे आप 2 गुना तक इंक्रीज कर सकते हैं। तो वो कैसे करना है, इसके लिए आपको अपने मोबाइल के अंदर एक छोटी सी ऐप डाउनलोड करना होगा। वो ऐप कहां पर मिलेगा, कैसे उसे डाउनलोड करना होगा, उस ऐप का नाम क्या है, ये सब कुछ मैं आपको वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। पहले आप इस ऐप को यूज करने का तरीका सीख लो। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस ऐप को डाउनलोड कर रखा है, तो मैं इसे यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही आप इस ऐप को पहली दफा अपने मोबाइल के अंदर ओपन करते हैं तो कुछ इस तरीके से इस ऐप का जो यूजर इंटरफेस है वह ओपन होकर आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको वार्निंग दिया जाएगा। यहाँ पर ये कह रहा है कि आप इस ऐप के अंदर ज्यादा साउंड को इंक्रीज मत करना। अगर आप ज्यादा साउंड को इंक्रीज करोगे तो आपके मोबाइल का जो स्पीकर है ये डैमेज हो सकता है और आपका मोबाइल जो है वो पूरी तरीके से डैमेज हो सकता है और इसके जिम्मेदार हम नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको सेटिंग्स बताऊंगा कि कौन कौन सा सेटिंग्स आपको करना है जिससे आपके मोबाइल का जो साउंड है वो भी इंक्रीज हो जाएगा और आपके मोबाइल का जो स्पीकर है वो खराब भी नहीं होगा। तो यहाँ पर आप वीडियो को ध्यान से देखना क्योंकि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग है। अगर आप सेटिंग में कुछ भी ज्यादा छेड़खानी करती हो तो आपके मोबाइल का जो स्पीकर है वो खराब भी हो सकता है। तो चलिए अब मैं आपको सेटिंग्स वगैरह सब कुछ बता देता हूं। तो यहाँ पर एक ऐड आ गया है, ऐड को मैं क्लोज कर देता हूं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको 3 डॉट देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। देन सेटिंग्स में चले आना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मैक्सिमम अलाउड बूस्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ये 60% पर रहेगा तो इसे आपको यहाँ पर 80% कर देना है, कुछ इस तरीके से। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद फिर से आपको एक ऐड दिखेगा, क्योंकि ये फ्री का ऐप है ना तो इसलिए आपको यहाँ पर ऐड देखने को मिल सकता है। तो आप इन सबको इग्नोर कर देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बूस्ट का ऑप्शन मिलता है। अब दोस्तों यहाँ पर आप बूस्ट करेंगे इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जो है बूस्ट कर लेता हूँ 20%, ठीक है। इससे ज्यादा आप इंक्रीज मत करना। अगर आप इससे ज्यादा इंक्रीज करोगे तो आपके मोबाइल का जो स्पीकर है वो खराब हो सकता है, डैमेज हो सकता है। मैंने 20% रखा है। अगर आपके मोबाइल में 20% भी ना चले तो आप इसे जो है 15% रख देना, ठीक है। मतलब आप 20% से ज्यादा मत करना। 20% से ज्यादा करोगे तो आपका जो स्पीकर है वो खराब हो सकता है। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको देखने को मिलेगा टर्न ऑन इक्वलाइजर। इस ऑप्शन को अगर आप ऑन करते हो तो इससे आप अपने मोबाइल के जो सॉन्ग्स है, यानी कि जो
भी गाना वगैरह आप सुनते हो उसका जो क्वालिटी है, जो साउंड क्वालिटी है, उसे आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो। आप अपने अकॉर्डिंग ये सब कर सकते हो, ठीक है। आप यहाँ पर चाहो तो ज्यादा भी कर सकते हो, कम भी कर सकते हो। आप यहाँ से साउंड की जो क्वालिटी है ना वो पूरी तरीके से बदल सकते हो। तो इस फीचर को मैं ऑफ ही करके रखता हूं क्योंकि जो ओरिजिनल नॉर्मल क्वालिटी आता है साउंड का वही मुझे अच्छा लगता है। आप चाहो तो इसे ऑन करके रख सकते हो, बट मैं यहाँ पर ऑफ कर देता हूं। तो बस आपको यही सब सेटिंग करना है। इन सब सेटिंग्स को करने के बाद आप अपने मोबाइल के अंदर कोई भी गाना वगैरह सुनोगे तो आपको खुद ब खुद ये रियलाइज हो जाएगा कि आपके मोबाइल के अंदर जो साउंड है वो बहुत ही ज्यादा इंक्रीज हो गया है। ये जो ऐप है 100% वर्क करता है। मैंने इसे पहले से ट्राई कर रखा है। आप एक बार जरूर से ट्राई करना। अगर आपके मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है, बहुत ही कम साउंड है, तो आपके लिए ही ये ऐप बनाया गया है। आप इसे एक बार ट्राई कर सकते हो। वैसे इस ऐप का लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप वहां से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो और इसे यूज कर सकते हो।